नमस्कार दोस्तों, वॉच अराउंड में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि स्टेशनों के नाम के अंत में जंक्शन, टर्मिनल और सेंट्रल क्यों लिखा जाता है? अगर नहीं तो आइए जानते हैं जंक्शन और टर्मिनल, सेंट्रल के बारे में। किसी भी रेलवे स्टेशन के नाम के अंत में जंक्शन लिखे होने का मतलब है कि उस स्टेशन पर ट्रेन के आने जाने के 3 से अधिक रास्ते हैं। यानी एक रास्ते से ट्रेन आ सकती है और 2 अन्य रास्तों से ट्रेन स्टेशन से जा सकता है। इसलिए ऐसे स्टेशन के नाम के अंत में जंक्शन लिखा होता है। दोस्तों, दूसरा, रेलवे स्टेशन के अंत में सेंट्रल लिखे होने का मतलब है कि यह शहर का सबसे व्यस्तम रहने वाला रेलवे स्टेशन है और उस शहर में एक से अधिक रेलवे स्टेशन हैं और यह स्टेशन उस शहर का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन होता है। साथियों, रेलवे स्टेशन के नाम के अंत में यदि टर्मिनल लिखा हो तो इसका मतलब होता है कि आगे रेलवे ट्रैक नहीं है, यानी ट्रेन जिस दिशा से आई है वापस उसी दिशा में जाएगी। आपको बता दें कि फ़िलहाल हमारे भारत देश में ऐसे 27 रेलवे स्टेशन हैं जिनके नाम के पीछे टर्मिनल लिखा हुआ है।